सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है किशन। टेक्निकल के किस यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं J2 Pro 2018 की अनबॉक्सिंग और बताने वाले इस फ़ोन के फीचर और स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों आपको बताऊंगा इस फ़ोन के बारे में कि ये फ़ोन आप सभी के लिए कैसा साबित हो सकता है। आपको पता है कि मोबाइल मार्केट में कॉम्पिटिशन बहुत ही ज़्यादा चल रहा है, तो सैमसंग ने भी बजट रेंज का मोबाइल मार्केट में निकाल दिया, जो कि 8,000 से लेकर 8,200 तक के प्राइस में आपको बड़ी आसानी से ऑफलाइन मार्केट में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 431.4 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर के साथ में काम करता है। इसमें आपको 2 GB रैम और 16 GB मेमोरी के साथ में आपको मिल जाता है। इसमें आपको 8 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल का रियर और फ्रंट कैमरा दिया गया है। इसमें आपको दोनों तरफ से फ्लैश लाइट देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों आप सभी के लिए बजट रेंज का मोबाइल सैमसंग का काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। अगर आपको बजट रेंज में सैमसंग का ही मोबाइल लेना है तो काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है, वरना मैंने 20 से ज़्यादा ऐसे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं जो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छे मोबाइल साबित हो सकते हैं, जो कि 10,000 से भी कम प्राइस के आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों हम इसी फ़ोन को कर लेते जल्दी से अनबॉक्स और बता देते हैं इस फ़ोन के बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बॉक्स को ओपन करते ही आपको मिल जाता है सैमसंग का J2 Pro 2018 का मोबाइल 5 इंचेस की डिस्प्ले के साथ में HD+ डिस्प्ले पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों इसमें आपको मिल जाती है यूजर गाइड, बड़ी आसानी से आप मोबाइल के बारे में पढ़ सकते हो कि क्या क्या इस मोबाइल में फीचर दिए गए और कैसे इसे यूज़ करना है। तो कौन आज के दिन यूजर गाइड को पढ़ता है, इसे रख लेते हैं साइड में। आपको मिल जाती है माइक्रो USB-C चार्जिंग केबल, तो बड़ी आसानी से आप इसे चार्जिंग पे लगा सकते हो अपने मोबाइल को। इसमें आपको मिल जाता है 5 एम्पेयर का 1 वोल्ट का अडेप्टर चार्जर, तो दोस्तों आप लगा सकते हो अपने मोबाइल को चार्ज पे। और साथ में आपको मिल जाती है इसमें 26 mAh की बैटरी। इससे अलावा आपको इसमें ईयरफोन देखने को नहीं मिलेगी। तो आजकल जो भी बजट रेंज के मोबाइल आने लगे हैं उन सभी में आपको ईयरफोन देखने को नहीं मिलती है, तो इसमें भी आप एक्सेप्ट ना करें कि मतलब उम्मीद ना लगाए कि इसमें आपको ईयरफोन देखने को मिलेगी। तो हम इसके कवर को हटा देते हैं ताकि हम इस फ़ोन को स्टार्ट कर सकें। तो दोस्तों 5 इंचेस की डिस्प्ले के साथ में HD+ डिस्प्ले इसमें दी गई है। तो इसकी बैक पैनल आपको प्लास्टिक की मिलती है और ये सारी एल्युमिनियम की बॉडी के साथ में काफ़ी अच्छी लुकिंग के साथ में आपको मोबाइल मिल जाता है। हालांकि अगर आप इससे बहुत ज़्यादा कुछ एक्सेप्ट कर रहे हो कि बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा कुछ देखने को मिलेगा इस मोबाइल में, तो ऐसा कुछ बिल्कुल भी नहीं है। तो हम इसे फ़ोन को स्टार्ट कर लेते हैं, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसका इंटरफेस। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको बजट रेंज में मोबाइल चाहिए तो सबसे पहले अगर आपका सैमसंग का ही मोबाइल लेना है तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अपडेटेड मोबाइल है, आप इसमें नूगेट चला सकते हो। नूगेट का अपडेट इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी पैचेज इसकी मार्च की है, तो ये आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन आप साबित हो सकता है। अगर आपको फ़र्क नहीं पड़ता कोई भी कंपनी, तो आप कोई भी और मोबाइल ले सकते हो। आपको इस प्राइस में भी काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस के साथ में आपको मोबाइल मिल जाते हैं। मैंने 20 से ज़्यादा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे, तो बड़ी आसान से आप उनमें से कोई भी एक परचेज आप कर सकते हो। तो दोस्तों इसमें आपको ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है आपको 3.5 mm ऑडियो जैक, और नीचे की तरफ आपको मिल जाता है USB चार्जिंग सी पोर्ट। तो आप बड़ी आसानी से इसमें आप यूज़ कर सकते हो। अपने मोबाइल को कुछ खास अलग इसमें आपको देखने को मिलता नहीं। इसमें आपको मिल जाता है दोनों तरफ से आपको फ्लैश लाइट और कैमरा, पीछे की तरफ आपको कैमरा और फ्लैश लाइट। तो दोस्तों हम इस फ़ोन को कर लेते हैं स्टार्ट और देख लेते हैं इस फ़ोन का इंटरफेस। तो ये हमारे सामने J2 Pro 2018 का मोबाइल, तो काफ़ी अच्छी लुकिंग के साथ में एक अच्छा मोबाइल है आप सभी के लिए। अगर आपकी जिद है कि सैमसंग का ही मोबाइल लेना है, हालांकि मैं आपको रिकमेंड यही करूंगा कि 15,000 से कम के आप सैमसंग के मोबाइल आप ना खरीदें, क्योंकि अगर आपको मल्टीटास्किंग करनी है तो ये मोबाइल आप सभी के लिए बैड ऑप्शन साबित हो सकता है। वरना आपको फ़र्क नहीं पड़ता आपको मोबाइल में सिर्फ मल्टीटास्किंग या नहीं करनी है, आप नॉर्मल ही यूज़ करना है, तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है मोबाइल। वरना अगर आपको मल्टीटास्किंग करनी पड़े तो ये मोबाइल आप सभी को काफ़ी तंग कर सकता है, काफ़ी हैंग भी होने लग जाता है। तो दोस्तों हमारा मोबाइल हो चुका है स्टार्ट, हम दिखा देते हैं इस मोबाइल का इंटरफेस। तो ये इस मोबाइल का इंटरफेस, तो बड़ी आसान से आप इसे देख सकते हो। ये मोबाइल का इंटरफेस तो बड़ी आसान से आपको सारी एप्लीकेशन आपको मिल जाती है बाय डिफ़ॉल्ट। इसमें आपको 9.7 GB की मेमोरी मिलती है। इसमें आपको 1.2 GB की फ्री रैम मिलती है, मतलब 16 GB मेमोरी में आपको 9.7 GB की आपको मेमोरी फ्री मिलेगी और 2 GB रैम में आपको 1.2 GB की रैम आपको फ्री मिलेगी। तो दोस्तों ये है मोबाइल, मैंने आपको दिखा दिया कि इसमें आपको 1 GB रैम आपको यूज़ करने को मिलेगी, क्योंकि इसमें आपको सैमसंग बोल या फिर सैमसंग की कुछ सिक्योरिटी एप्लीकेशन और बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाती हैं। तो बहुत सारी एप्लीकेशन और बहुत सारा मोबाइल प्रोसेस जो भी इसका नूगेट वर्जन है वो सारा कुछ मेमोरी और रैम को पहले से कंज्यूम करके बैठा हुआ है। तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है ऑप्शन, अगर आपको मल्टीटास्किंग मोबाइल में नहीं करनी है। अगर आपको करनी है मल्टीटास्किंग यूजिंग, तो ये मोबाइल आप सभी के लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि मुझे जहाँ तक मैंने J2 के मोबाइल यूज़ किए हैं तो बहुत ज़्यादा लैग करते हैं, बहुत ज़्यादा हैंग भी होते हैं। आपको फ़र्क नहीं पड़ता कि इस चीज़ से कि आपको सिर्फ सैमसंग का ही मोबाइल चाहिए,
तो ये मोबाइल आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। काफ़ी अच्छी लुकिंग के साथ में इसमें आपको ऑटो ब्राइटनेस भी देखने को नहीं मिलेगी। तो हालांकि बजट रेंज का मोबाइल है, आपको बहुत कुछ एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए इस मोबाइल से। तो दोस्तों मेरी तो रिकमेंड यही है कि आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है मोबाइल, अगर आपको सैमसंग का ही मोबाइल लेना है। वरना तो बहुत सारे ऐसे ऑप्शन भी हैं, आपको बहुत सारे ऐसे मोबाइल में जैसे कि Redmi 5 है, आपको काफ़ी अच्छे कम प्राइस में भी आपको इसी स्पेसिफिकेशन के साथ में आपको मिल जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको शायद ये मोबाइल आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस रेड कलर के बटन से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बनी इस बेल आइकन की घंटी को जरूर दबा लें, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मैंने ख्याल रखिए, बाय, टेक केयर, जय हिंद।